श्रावस्ती जिले के तहसील इकौना के लयबड़वा गांव में बाढ़ से निपटने के लिए एक महत्वपूर्ण मार्ग ड्रीम का किया गया आयोजन। नमस्कार, स्वागत है आपका पूछता है श्रावस्ती न्यूज में। जी हां, आपको बताते चलें, ये अभ्यास उप जिलाधिकारी इकौना एवं क्षेत्राधिकारी इकौना के नेतृत्व में संपन्न हुआ, जिसमें बाढ़ की स्थिति में स्थानीय लोगों को कैसे सुरक्षित स्थानों तक पहुंचाया जाए, इसका रियल टाइम अभ्यास किया गया। एनसीसी कैडर्स के सहयोग से आयोजित इस कार्यक्रम में ग्रामीणों को बाढ़ की पूर्व सूचना देने, राहत एवं बचाव कार्य को अंजाम देने और समय रहते सुरक्षित निकासी की योजना पर अमल किया गया। रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान एक ग्रामीण को नदी में सुरक्षित बाहर निकालकर एम्बुलेंस द्वारा जिला अस्पताल पहुंचाने की मार्ग ड्रिल प्रक्रिया को दिखाया गया। इस अभ्यास में पुलिस, आपदा प्रबंधक विभाग, एनडीआरएफ, एसडीआरएफ, फायर ब्रिगेड और राजस्व विभागों की टीमों ने सक्रियता और भागीदारी दिखाई। इस कार्यक्रम में एनसीसी कैडर्स ने भी अपनी बड़ी संख्या में भाग लेते हुए रेस्क्यू का रिहर्सल और आपदा के समय किस तरह से जान माल की रक्षा की जाए, इसका सजीव प्रदर्शन किया। इस तैयारियों की 8 घंटे पहले से स्पष्ट हो रहा है कि प्रशासन संभावित आपदा से निपटने के लिए पूरी तरह सतर्क है। आप देख रहे हैं पूछता है श्रावस्ती न्यूज। व्यवस्था किया गया है, ये प्रशासन की तरफ से है और प्रशासन भी साथ में है, हम लोग भी साथ में आपकी मदद करेंगे। यदि आपको जाने में कोई दिक्कत और असहाय की व्यवस्था है तो उसमें डॉक्टर भी हमारे पास है, एम्बुलेंस भी हमारे पास है, उच्च अधिकारी भी हमारे पास है, हर चीज की व्यवस्था है। हम पीछे कैमरा करें ना, हमें नहीं उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। और आप लोगों से यही निवेदन है, यही गुजारिश है कि आप तुरंत हमारे साथ चलिए और हम आप लोगों को सुरक्षित जगह पे तुरंत पहुंचा दीजिए। यही निवेदन है, आप लोग तुरंत निकल जाइए, क्योंकि ये अभी ताज़ा हाई अलर्ट का सूचना मिला है और 8 घंटे के बाद में बाढ़ बिल्कुल आ जाएगी, बिल्कुल आ जाएगी। आप लोग चले, आप लोग सुरक्षित स्थान पे पहुंच जाए। अगर साधन नहीं है तो सरकारी वाहन से आपको लिया जाएगा। बाढ़ आवे वाली है। आओ यार इधर रहेगा। गांव में थोड़ा घूमो, गांव में प्रशासन की तरफ से अगर जिसके पास नहीं है उसकी व्यवस्था प्रशासन द्वारा की जा रही है। सुनो, इधर गांव में अंदर जाओ, अंदर गांव में जाओ, आगे उधर से गांव के अंदर चलो।